रायपुर में गर्मी बढ़ रही है, कंक्रीट और कंस्ट्रक्शन बढ़ रहा है और ग्रीनरी कम हो रही है। पर आनंदम वर्ल्ड सिटी में कहानी थोड़ी अलग है। यहाँ सुबह पेड़ों के बीच शुरू होती है और शाम ठंडी हवाओं के साथ। 180 acres of thoughtfully planned living and approx 70% of greenery. इस environment day, choose a life that's closer to nature. Choose Anandam World City. Come and feel the luxury yourself.